ये लड़का इन जंगली चिड़ियों को पकड़ लेता है और अपने बाप से कहता है, पापा मैंने और 2 बटेर पकड़ लिया। तो उसका बाप कहता है, देखो और भी होंगे। तब देखकर कहता है, बस इतने ही थे। तो वो कहता है, अच्छा कोई बात नहीं, यह भी बहुत है। लड़का कहता है, ये 4 बटेर है, आज 800 की कमाई हो गई। तब बाप कहता है, नहीं बेटा, इस बार हम ये बटेर बेचेंगे नहीं, इससे लाखों का काम निकलवाएंगे, बस तू चल मेरे साथ। और यहाँ से जाने लगते हैं। तभी ये मौलवी कहता है, क्या समय पर आए हो? मेरे मेहमान बटेर खाने की फरमाइश किए है, ये बटेर मुझे दे दो, मैं 1500 दूंगा। पर ये उसे देने से मना कर देता है और वहाँ से चले आते हैं। तब लड़का कहता है, अरे पापा, वो मौलवी इतना ज्यादा रुपया दे रहा था, पर आपने बेचा क्यों नहीं? पिता कहता है, हम आज गिफ्ट देने जा रहे हैं सरकारी ऑफिसर बंटवारी साहब को। तब लड़का कहता है, अच्छा, अब मैं समझा, जो नहर के किनारे हमारी जमीन फंसी हुई है उसके लिए। फिर ये दोनों उस बंटवारी साहब के पास चले आते हैं और उसे वो बटेर गिफ्ट देते हैं। लेकिन अब आगे इन दोनों बाप बेटों के साथ जो हुआ, उसे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में 10 बार आई लव मॉम जरूर लिखना। तभी वो वहां से चला जाता है। आदमी कहता है, इस इलाके से उनका आज ही ट्रांसफर हो